कैसा महसूस कर रहे हैं आप? बोलो, हम बनाते हैं। तुम बोलो बोलो ठीक है, बनाते जाइए बोलो। बाबा पानी और भी आगे है। हाँ भैया, तो आपको ये बाढ़ से कौन सी दिक्कत है? पापा हमारे बहुत दिक्कत है। जो अंधेरी सब चली गई भैया, बस पैसा सब भैया भैंस गोरू रखा है तो उन सब दिया नहीं रहा, तो सब बिस्की जाँच है, बड़ी दिक्कत होता है वो हमारे। तो आपको सरकार की तरफ से कोई मदद आने की अभी तक नहीं? कौन मदद भैया, कहूँ पढ़ा लिखे थे चाउर और कहीं नहीं भैया, कार हो जाओ पारो वहाँ से बांटा पहुँचा 10 गाँव पूरा डूबा पानी से? अब भैया हाँ गाँव डूब गया साहब, बाहर से कोई नहीं आया मदद के लिए? वही मदद साहब। अच्छा, हाँ ये पटवारी कहूँ कहीं ना उनसे प्रधान से साहब हाँ। कि मैंने चाउर को 10 किलो दवाई पे साहब। कौन सा गांव है आपका? बैरागियो साहब। अच्छा, जिला कौन सा है? यह भिनगा अच्छा, सरबस्तिल। आप देख सकते हैं यहाँ पर बाढ़ का नज़ारा, और अभी तक यहाँ पर सरकारी कोई भी मदद करने अधिकारी को यहाँ पर नहीं आया है। कोई नहीं। मैं कैमरामैन कृष्णदीप के साथ कुणाल।